लें और B33 लें, खांसी कैसे ठीक नहीं होगी। साथ में डाइट प्रिकॉशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। ठंडी खट्टी तली चीजें, लाइम लेमन केचप नहीं लेना, कोका कोला पेप्सी बैन कर दो। ये बहुत जरूरी है क्योंकि एलर्जी की वजह से चेंज ऑफ वेदर से इम्यूनिटी लो होती है। जैसे लो होगी आपका अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन आएगी, इट लीड्स टू ब्रोंकाइटिस। सो अवॉइड दिस कोल्ड ड्रिंक्स, साउर थिंग्स, स्पेशली। अच्छा, अगर हल्का सा वीज आना शुरू हो गया तो दही, लस्सी, कड़ी, उड़द की दाल, राजमा, स्टार्ची चीजें नहीं लेनी है।